बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। काफ़ी दिन बाद मैं गाँव आया हूँ, तो सबसे पहले मैं वीडियो में आपको शीलो के बारे में बताने लगा हूँ कि जी फाइनली 4 साल बाद शीलो माँ बनी है। शीलो ने 4 बच्चे दिए हैं इसने। एक ये है, 2 उस तरफ है और चौथा इस तरफ है। ये ज़रा तो नहीं, खैर काफ़ी प्यारा है, इसी तरह जैसे वो है रूह का गोला होता है। बाकी मैं आपको अपना ये डक पे रही है इस तरफ। बाकी मुर्गों का दिखाता हूँ, काफ़ी इजाफा हुआ है पहले से बच्चों में। पहले मैं आपको ये बाहर वाले केज दिखाता हूँ। इधर एक ये मुर्गी बंद की हुई है, ये बीमार थी थोड़ी, इसलिए इसको लदा किया हुआ है, काफ़ी ये कमज़ोर हुई हुई है। नीचे वाले खाली हैं, नीचे वाले के बच्चे बाहर ही फेरे हैं। उधर तो छोटी थी, इधर ये बड़ी मुर्गी है। ये है, इधर नींबू को भी काफ़ी फल लगा हुआ है। शहर तो ये है कि जो प्राइस है लेमन की वो तो आसमान पे पहुंची हुई है, लेकिन खैर हमें ये है कि फ़ायदा है, माशाल्लाह काफ़ी लेमन लगा हुआ है। गांव में भी 2 सेटअप हैं। अभी मैं आपको ये वाला सेटअप आगे भी जितनी दफ़ा वीडियो में दिखाया यही दिखाया, इस दिन मैं आपको दूसरा भी दिखाऊँगा। फ़िलहाल ये दिखा रहा हूँ आपको। एक पेड़ हमारा ये लगा हुआ है, एक इस तरफ है। इधर मुर्गियाँ हैं 2। एक पेड़ इधर है। ये पेड़ मुझे माशाल्लाह बहुत पसंद है जी, मुर्गी भी और मुर्गा भी। ये मैं किसी तरीके आपको दिखाता हूँ कि क्लियर नज़र आए। ये मुर्गी है और ये इधर मुर्गा मैं दिखाता हूँ आपको। इसका शौक करें मुर्गे का। डक का मेरे पास ये पेड़ था, ये मैंने चिक से लिए थे, इसकी भी मैंने वीडियो अपलोड की हुई है। एक की तो डेथ हो गई थी, एक ये रह गया हुआ है। अब ये मुझे नहीं पता ये मेल है या फीमेल है। इंशाल्लाह ये चेक करवाते हैं किसी से, क्योंकि इसका मुझे आइडिया नहीं है ना पहचान है। फिर इसका ये पेड़ दोबारा पूरा करते हैं। ये मैं आगे जब इधर हवेली में आया हूँ तो मैं ना इन्हें देख के डर गया। मैं कहीं इनकी डेथ हो गई हुई है, ये बड़े आराम से लेट जाते हैं। आपको जगह ये काफ़ी गंदी नज़र आ रही होगी, इसकी भी एक वजह ये नहीं कि मैं गंदा हूँ तो इसलिए इधर गंद डाला हुआ है। इंशाल्लाह मैं आपको डिटेल से किसी दिन इसके बारे में बताऊँगा, इसका बहुत फ़ायदा होता है। ये गंद नहीं डाला हुआ, यानी कि इस चीज़ का हम फ़ायदा लेते हैं सेटअप पे, और इसका फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा है। जगह भी ऊपर नीचे है, इसका भी बहुत फ़ायदा होता है। क्योंकि असील के सेटअप पे जितनी जगह रफ़ होगी उसका उतना ही है कि असील के लिए फ़ायदा है। मैं अपनी इस वीडियो को एंड करने लगा हूँ, क्योंकि गांव में जो सील का दूसरा सेटअप है मैं उस तरफ जा रहा हूँ। उसकी वीडियो जो है मैं अलग अपलोड करूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अपना ख्याल रखिएगा। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करिएगा।